हेलो एवरीवन, मैं मीशो तो रेज़न ऑर्डर किया था, पार्सल आ गया। चलो अनबॉक्सिंग कर दें, देख रहे हैं कि है। बहुत दिनों की वेट सी मैंने इसकी। मेरे गले च इन्फेक्शन हो फिर तो हो गया भाई, उस करके मैंने बहुत सब प्रकारों की प्रॉब्लम होती है। प्लीज़ तुम अंडरस्टैंड कर सकते हो। बहुत सब जज ना करना, बहुत मुश्किल होंगे मेरी बोलना। चलो 4-5 कप आए, ग्लव्स आए नहीं, ड्रॉपर आए, 2 ड्रॉपर, रेजन हार्डनर, का ट्रे है, इसका मोल्ड है। शेयर करूँगी कास्टिंग पाउडर वगैरह बना के जा रेजन ट्रे बना के तो वीडियो करूँगी। वीडियो चंगी लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना। अगर तुम चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना।